17 का 266 और ये लेके जी क्या कहने देखो ऑर्डर होगा टाइट टाइट वेरी टाइट अब देखो बोलेगा हे देवी इस मनीष आजाद को थोड़ी अकल दो। अब तुम बोला ऑर्डर ऑर्डर जज कहे ऑर्डर बोला चले हाँ चले ये बच्चा तूने इंग्लिश में जब हमको डांटा तो आशिक सरेंडर हुआ प्यार से मारा गालों पे चाटा तो आशिक सरेंडर हुआ जो भिड़ा तेरे नैनों से नहीं बेबी वो नहीं नो Hey! baby lele चलो ओके बाय बाय